एक दिन था जब आसमान में काले बादल छाए हुए थे। मौसम का मिजाज उदास था और हर जगह शांति छाई थी। लोगों की आंखों में उम्मीद की किरणें देखने का इंतजार था। बच्चे खिड़की के पीछे खड़े होकर आसमान की ओर तकते रह गए। कई लोगों के लिए यह वर्षा बहुत खुशियों और उमंग का संकेत थी। धीरे धीरे बादलों ने अपने पास मौजूद जल की बूंदों को एकत्र किया। धरती ने अपने हरा भरा रंग दिखाकर बारिश की गुहार की। बादलों ने अपनी गर्जन से आवाज बुलंद की और जमीन की दहलान में मदद की। समय समय पर उठती हुई हर एक बूंद धरती को प्यार का एहसास दिलाने के लिए बारिश के रूप में नीचे आती थी। धरती ने आहार मांगा था और उसे वर्षा ने ध्यान से सुन लिया था। जब पहली बूंद धरती पर गिरी तो सभी जीव जंतु खुशी के साथ झूम उठे। ताजगी की गंध फैली और हर एक की आंखों में एक नई उमंग देखी गई।